मेरा नाम हरी है। आज मैं आपको एक बहुत ही मज़े की रेसिपी बताने जा रही हूँ जो कि खाने में भी बहुत मज़े की है और जब आप इसको बनाएंगे तो एंजॉय भी बहुत करेंगे। इसके लिए हमें बहुत ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की कोई ज़रूरत नहीं है। हमारे घर में जो आम सी चीज़ें होती हैं उनसे ये सारी रेसिपी जो है ये तैयार हो जाएगी। तो आइए बिस्मिल्लाह करते हैं और हम देखते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। सबसे पहले मैंने 1 पाव आलू लिए थे और इनको मैंने आलूओं को बॉईल करके रख लिया हुआ है और 1 पाव ही मैंने चिकन लिया था जिसको मैंने बॉईल करके इसके रेशे कर लिए हैं, छोटा छोटा बिल्कुल इसको कर लिया है। और ये मेरे पास 2 चम्मच मैक्रोनीस हैं, ये भी मैंने बॉईल करके तो रख ली हुई है। इसके साथ साथ हमें कुछ मसालों की ज़रूरत होगी। ये 2 अदद अंडों की ज़रूरत होगी, ये बाद में गार्निश के मेरे काम आएंगे। ये ऑनियन रिंग है, ये टमाटोस हैं, ये खीरा है और इसके साथ मुझे क्रश्ड थोड़ा सा अदरक चाहिए, 3 अदद हरी कटी हुई मिर्चें चाहिए, थोड़ा सा 2 चम्मच के करीब हमें क्रश्ड ही प्याज चाहिए। ये मैंने धनिया लिया हुआ है, धनिया को मैंने आधी गट्ठी से कम थोड़ा सा 5-6 चम्मच काट के रख लिया हुआ है। और जिन मसालों की हमें ज़रूरत है वो ये हैं। ये मेरे पास नमक है जो आम घर का नमक होता है, ये मेरे पास सूखा धनिया है, थोड़ी सी आधी चम्मच मेरे पास हल्दी पाउडर है, 1/4 चम्मच मेरे पास काली मिर्च है, 1/4 चम्मच मेरे पास रेड चिली पाउडर है, 1/4 चम्मच मेरे पास 1/4 चम्मच मेरे पास चाट मसाला। आप देख रहे हैं ये सारी चीज़ें मैंने बहुत अच्छे से मैश कर ली हैं। ये इसमें कुछ छोटे बड़े आलू अभी बहुत ज़्यादा मैश नहीं किए, इसलिए कि ये जब खाएंगे तो खाने में ये बिल्कुल जो एक लिक्विड सी चीज़ हो जाती है ना वो नहीं होगी, ये बहुत मज़े की आपको लगेगी। और आप ये रेसिपी आप घर में बनाएंगे और आप देखें ये आपने शामी कबाब की तरह इसकी छोटी छोटी आपने गोल गोल बिल्कुल शामी बना के रख लेने हैं। आपकी पसंद है, आप इसको जैसे नगट्स होते हैं वो शेप भी दे सकते हैं, इसके अंडे के साथ आप ब्रेड क्रम्स भी लगा सकते हैं। बट मेरे बच्चों को ये चीज़ ज़्यादा पसंद है और इसलिए मैं तो ये शामी की ही शेप दे रही हूँ। और आप इसको महफूज भी कर सकते हैं किसी एयर टाइट बॉक्स में, नीचे आप प्लास्टिक का छोटा सा शॉपर दें, ऊपर इसकी तह लगाएं, ऊपर फिर वो लगा दें, तो आप इसको फ्रिज में भी तकरीबन 15 से 20 दिनों की तक फ्रीज कर सकते हैं। और जब आपका दिल चाहे आप निकाल लें अपने बच्चों के लिए चाय के साथ, वैसे आप निकाल लें और इनको अंडा लगाएं, गरम गरम फ्राई करें और इंजॉय करें। अच्छा देखिए मैंने आपको 1 पाव आलू, 1 पाव से भी थोड़ा कम ही थे और 1 पाव मैंने चिकन लिया था और इसके अंदर हमारे 14 से 15 शामी जो हैं ये चाइनीज़ पोटैटोज़ शामी इनको कह सकते हैं आप, ये तैयार हुए हैं, ये बहुत ही साफ़ सुथरे हैं। और अब ये जो मैंने आपको अंडे बताए थे ये मैं अंडे तोड़ रही हूँ, इनको मैं मैश कर रही हूँ। ये 2 अदद अंडे को आप तोड़ के अच्छी तरह मैश करें। आप चाहें तो इन अंडों के अंदर थोड़ी सी अपने टेस्ट के हिसाब से नमक और काली मिर्च मिक्स कर सकते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रही क्योंकि मेरे ये जो शामी हैं इनके अंदर ही काफ़ी इंग्रेडिएंट्स चले गए हैं और ये बहुत हैं,
इससे ज़्यादा कि वो बच्चों के हिसाब से खाए भी नहीं जाते। तो चलें हम आपको अपने छोटे से किचन में लेके चलते हैं और इनको फ्राई करते हुए आपको बताते हैं। आ चुके हैं, इसमें मैं थोड़ा सा ऑयल डालूंगी और जिसके अंदर इनको मैं शैलो फ्राई, अपने कबाब जो मेरे बनाए हुए हैं उनको मैं शैलो फ्राई करेंगी। अंडे में हम इसको डिप करेंगे और आंच आपने मीडियम टू लो पे रखनी है, बहुत ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं बनाने। आप देख रहे हैं कि हमने अपने शामी कबाब अंदर चाइनीज़ शामी कबाब इनको आप कह सकते हैं। आपने बहुत ज़्यादा इनको गोल्डन कलर नहीं देना क्योंकि हर चीज़ ऑलरेडी हमारी पकी हुई है। बस लाइट सा शैलो फ्राई करें जो कि बहुत ही ज़बरदस्त सा इनका कलर आए। और मैं अभी बनाने के बाद आपको दिखाऊँ तो दही की चटनी के साथ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें थोड़ा सा नमक डालें, काली मिर्च डालें और उसके ऊपर थोड़ा सा जीरा जो है वो डालें। इनके साथ बहुत मज़ा आएगा। केचप के साथ भी आप खा सकती हैं। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है कि आप इनको कैसे एंजॉय करते हैं। आप चाय के साथ केचप लें, उसके साथ आप इस्तेमाल करें, बहुत मज़े के बनेंगे। अगर आपको ये मेरी रेसिपी में किसी भी चीज़ की कोई मुश्किल पेश आ रही हो तो आप को मेरा चैनल पे कमेंट्स कर सकते हैं, मुझसे आप पूछ सकते हैं। और आपने कोई अपनी फरमाइश करनी है तो आप वो भी मुझे कह सकते हैं। मैं इंशाल्लाह जल्द अज जल्द आपकी फरमाइश पूरी करने की कोशिश करूँगी। ये मेरा चैनल नहीं है, ये नाज़रीन आपका चैनल है। इस चैनल को आपने सराहना है। जब तक आप पसंद नहीं करेंगे हम लोग कामयाब नहीं हो सकते। और हम नई नई चीज़ें उसी वक्त बना सकते हैं जब आप हमारी चीज़ों को पसंद करेंगे, हमारा टेस्ट डेवलप होगा। आप देखते होंगे कि आप किसी भी जगह पे 3-4 लेडीज इकट्ठी हों, उनको एक ही चीज़ दी जाती है और उन्हें कहा जाता है कि आप ये हमें चीज़ बना के दिखाएं। हर एक का अपना अपना अलग से टेस्ट होता है। ये टेस्ट अपने हाथों का होता है और ये टेस्ट कब आता है जब आप किसी भी चीज़ को एंजॉय करते हुए बनाएंगे। किसी चीज़ को मुश्किल में डाल के आप बनाएंगे तो वो चीज़ आपकी मज़े की नहीं बनेगी। हर चीज़ को एंजॉय करते हुए आप बनाएं तो आप देखें कि उसके टेस्ट में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। आंच आपने लो टू मीडियम पे आप देख सकते हैं ना ये कितनी आंच पे मैं बना रही हूँ, क्योंकि ऑलरेडी सारी चीज़ें मेरी कुक थी। बस इनको आपने हल्का सा शैलो फ्राई करना है। और आप देखें कितना प्यारा कलर आ रहा है, लाइट सा कलर हम दे रहे हैं। देखें हमारे बहुत ही मज़े के, बहुत ही डिलीशियस ये चाइनीज़ चिकन शामी कबाब तैयार हो चुके हैं। इसके साथ मैंने दही का रायता और मेरी होममेड केचप है। आइंदा जाके मैं आपको इसकी रेसिपीज भी बताऊंगी, तो आप ज़रूर ट्राई करें अपने घर में और मुझे कमेंट्स ज़रूर दें
मैं आपकी बेहद शुक्रगुजार रहूँगी। और इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और मेरे चैनल की हौसला अफजाई करें। शुक्रिया।